जेश खास हमारे बुलाने पर यहाँ पे आए हैं उनका यहाँ पे आज के इस प्रोग्राम में सरकार होना जरूरी है वो है तो हम हैं उनके बिना ये प्रोग्राम अधूरा है उनके सकार्य के वजह से उनके कॉपरेट की वजह से ये प्रोग्राम हुआ है और आने वाले दिनों में होता रहेगा दोस्तों बात में बताना चाहता हूँ मराठी में की गेल्या काही दिवसापूर्वी एक छोटस रोपट विशाल गोसावी या युवकाने लावलं आणि ते रोपट बघता बघता इतकं मोठं झालं की एक नवे दोन नवे तीन नवे हजार नवे एकूण दोन लाख सबस्क्राईब या चॅनलचे झाले आम्हाला सार्थ अभिमान आहे या चॅनलचा या चॅनलचे संपादक विशाल भाऊंचा व मालेगाव विभागीय संपादक हरीश भाऊंचा की त्यांनी नेहमीच कलाकारांसाठी प्रेरणादायी काम केलेलं आहे म्हणून आज या कार्यक्रमामध्ये प्रबंधभूमी न्यूज महाराष्ट्र चॅनलचे एकूण दोन लाख सबस्क्रायबर पूर्ण झाल्याबद्दल त्या ठिकाणी एक या कार्यक्रमाचं वैशिष्ट्य आणि विशेष सत्कार म्हणून आज आम्ही त्यांना या ठिकाणी आमंत्रित केलेलं आहे तर मी सगळ्या कलाकारांना विनंती करेल की आपण सर्वांनी या ठिकाणी उभं राहायचं आहे पंख से कुछ नहीं होता है हौसलों से उड़ता है मालेगाव शहर का एक नंबर चैनल प्रबंध भूमि महाराष्ट्र न्यूज मैं रोक करता विशाल भाऊ गोसावी यांनी या ठिकाणी यायच आहे या सर्व कलाकारांच्या वतीने आपला या ठिकाणी सत्कार या ठिकाणी करण्यात येत आहे काय टाळ्यांचा बदल झाचा सत्कार त्यांच्या सन्मानाचा सत्तार विशाल मी मालेगावातील आजच्या या कार्यक्रमासाठी जे कलाकार या ठिकाणी आहेत त्या सर्व कलाकारांनी विशाल भाऊंचा या ठिकाणी सत्कार करायचा आहे जो टाळ्यांचा कदर करायचा आहे सगळ्यात आजच्या या प्रसंगी आपण आपलं खूप खूप अभिनंदन असंच आपली प्रगती हो आणि आमच्या कलाकारांच्या मागे आपण नेहमी उभं राहो हीच आपल्याकडून अपेक्षा व्यक्त करतो आणि परमेश्वराकडे कर, प्रार्थना करतो की आपल्या चॅनलची भरभरा वर आठवाहो यानंतर दुसरा जो सत्कार आहे मालेगाव विभागीय संपादक

सत्कार सरकार का है सत्कार हरीश भ का है सत्कार प्रबंध भूमि महाराष्ट्र गुरु जगह का है आजच्या या सुपर यादे ऑफ साहेब या कार्यक्रमानिमित्त सन्मान्य हरीश भवसा या ठिकाणी या या लाख पूर्ण झाल्याबद्दल ठिकाणी येत होती विशेष सत्कार आम्ही केलेला आहे जोरदार काळ्यांचा गजर विशाल भाऊ गोसावी आणि सन्मान्य भाऊ मारू साहेबांसाठी झाला पाहिजे आजच्या या प्रसंगी मी सरांना विनंती करेल की या ठिकाणी मनोबल व्यक्त करायचं आहे खूब खूब धन्यवाद आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता तो। हूं यह सत्कार आप लोगों ने हमारा किया लेकिन यह हमारा नहीं है ये आप सभी का सत्कार ये सम्मान जो हमें मिला है यह आपकी वजह से मिला है आपके सरकार से वो मिला है आपका जो हाथ हमारे पीठ पे था इसलिए हम लोग यहाँ पता कोई भी कलाकार कोई भी कलाकार जब उसको अगर वो कलाकारी वो आदाकारी जब करता है और उसको जब आप जैसे दर्दी लोग जो उसको प्रेरणा देते सम्मान बढ़ाते उसका उत्साह बढ़ाते जब वो कलाकार आगे बढ़ता है और ऐसा ही काम हमारे मित्र अमोल जी सालूम के मैंने इसको देखा हो कि कई बार ये हर कलाकार का हौसला अफजाई करते हर कलाकार को ये उसकी उम्मीद जगा करते हैं उसको आगे लाते हैं और ये इतना बढ़िया काम ये करते हैं और जब ये इतना बढ़िया काम करते हैं तो हम एक छोटा सा काम नहीं कर सकते कि हमारे ये कलाकारों को इनकी अदाकारी हम कनता के सामने लाए हमारे मालीगाव के ये जो कलाकार है जैसे आज लोगों का अभिमान है कि प्रबंध भूमि महाराष्ट्र न्यूज आज मालेगांव से लेकर के दो लाख सब्सक्राइबर और नासिक जिले में एक नंबर का चैनल बन चुका है ये कहने में मुझे गौरव महसूस हो रहा है मुझे आनंद महसूस हो रहा है इसी तरह जो हमारे कलाकार है ये मालेगांव का हर कोई फनकार हर कोई कलाकार ये दुनिया में किसी कलाकार से कम नहीं है इतने अच्छे अच्छे कलाकार यहाँ पे मालेगांव में इस ऊपर वाले ने यह इस धरती पे पैदा पे किए जो ये हमारे साथ अपना भी नाम मालेगांव का नाम ही रोशन कर रहे हैं अपने खानदान का नाम रोशन कर रहे अपने गाँव का नाम रोशन कर, कर रहे मुझे फख्र है इन सब पे मैं बताना चाहूंगा कि मैं भी एक छोटा सा कलाकार हूँ आप लोगों को कहा तक पता है मुझे मालूम नहीं लेकिन मैं एक बात यहाँ पे आपके सामने क्योंकि ये मेरी बिरादरी है ये मेरे मेरे दोस्त मेरे अपने घर के लोग हैं कोई परायर नहीं है यार घर की बात घर में तो कह सकता है ना आदमी मैं भी एक छोटा सा फनकार हूँ आपकी दुआ से आपके आशीर्वाद से ऊपर वाले की मेहरबानी से मैं अभी तक सोलह सीरियल और सत्रह फिल्मों में काम कर चुका हूँ ऑल इंडिया रेडियो का मैं ऑथराइज आर्टिस्ट हूँ गवर्नमेंट की तरफ से ऑल इंडिया रेडियो पे भी मेरे प्रोग्राम हो चुके हैं कई नाटक भी हो चुके हैं इस तरह से एक छोटा सा कलाकार मुझे मालूम है कि ये कले का जो सफर है ये यह यहाँ तक कैसे पहुंचा कि जब मैं फर्स्ट टाइम जब स्टेज पे आया था जब आप जैसे मेरे अपने दिल में बसे हुए लोग जब मेरे को टालिया बजा के जब मेरा सम्मान किया मेरा हौसला बढ़ाया जब मुझे मेरी उम्मीद जगी और मैं धीरे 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 आगे बढ़ते गया और मालेगाँव से मैं पहला कलाकार था कि जो छोटे फिल्मों में और बड़ी फिल्मों में मैं मतलब छोटे पर्दे पर और बड़े पर्दे पर जा चुका इसका पूरा श्रेय मैं मेरे मालेगाँव वालों को दूंगा जिन्होंने मेरी हौसला अफजाई करी और ऐसे ही ये हमारे कलाकार ये फनकार मुझे गर्व है कि आज इस स्टेज पे एक मालूम नहीं है दो मालूम है एक कलाकार फिल्मों का है और मुझे फख्र है ये मेरी बहू है ये मेरे छोटे भाई की ये मेरे छोटे भाई की मिसेस है कि हमारी बहू, ये भी आज मारू परिवार का अपने सिंगर के जरिए अपने गाने के जरिए संगीत विशारद लेकर के इस मालेगांव का नाम इसने भी रोशन किया है ये मालेगांव के कलाकारों में इनका भी नाम आता है आज देखिए आप समझ सकते हैं और मैं मेरे भाई को और मेरे अंकल को मेरे परिवार को आप जान सकते हैं मैं उनकी भी तारीफ यहाँ पे जरूर करना चाहूँगा कि मेरे भाई ने आज कोई जरूरत नहीं लेकिन उसके हौसला अफजाई के लिए उसके अंदर ऊपर वाले ने जो कला दी है जो गुण दिए है उसको वहीं पे सीमित नहीं रखते हुए उसको आगे बढ़ाने के लिए वो तो कभी भी हिंच के नहीं उसने इसका हौसला अफजाई करी जा तू स्टेज पे मैं हूँ तेरे पीछे आज आप इसमें एक औरत यहाँ पे गाना गा रही है। ये 101 है। बात है, अगर आपके अंदर कोई है घर वालों को भी उसको आने देना चाहिए बहुत बहुत धन्यवाद आपने मेरे को इतना का मौका दिया मैं फिर से एक बार अमोल जी के आप सभी का और इन सब कलाकारों का मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ धन्यवाद शुक्रिया खुशी के बुलौनी के, के दिलों में जो आदमी को आदमी की तरह मिलता है ঠুক so <laughs> <laughs> ज ताज्या व महत्वाच्या बातम्या बघण्यासाठी प्ले स्टोर वर जा रमनभूमी ऍप डाऊनलोड करावं या धापोळीच्या जीवनात अपडेट